गर्मी में देखते हैं कि पैरट्स मुंह खोल के सांस लेते हैं, वह सिर्फ कुछ मिनटों के लिए गर्मी के कारण ऐसा करते हैं। ऐसे में जल्दबाजी करके उन्हें ये मेडिसिन नहीं दी जानी चाहिए। अगर आपके पेरेंट्स ज़्यादा टाइम से ऐसा कर रहे हैं तब उन्हें डॉक्टर्स द्वारा रिकमेंडेड रेस्पोकेयर एवियन मेडिसिन देना चाहिए। लेकिन रेस्पोकेयर एवियन ज़्यादातर कई मार्केट प्लेसेस में नहीं पाई जाती। उसकी जगह पे आप सेनारेस्ट सिरप दीजिए। बेबी पैरट्स को 2 ड्रॉप